आप देखिए, जब एक उम्मीदवार वोट डालने जा रहा है, एक मशीन वहां लोकसभा के लिए रखी है, दूसरी मशीन विधानसभा के लिए है, उसने एट ए टाइम वोट डालना है। मानता हूं कुछ हालात में ऐसा हो सकता है कि किसी उम्मीदवार की प्रायोरिटी लोकसभा के लिए अलग होती है, यानी केंद्र के लिए अलग है, और विधानसभा के लिए अलग है। ये संभव है, लेकिन सभी के सभी ये ऐसा करेंगे, ये तो बात बिल्कुल, ये कहीं से भी ये बात होने वाली नहीं है। यानी उनको लगातार 6 की 6 सीटों में क्या सभी उम्मीदवारों ने जाकर के इनके खिलाफ बटन दबा दिया कि लोकसभा में उनका दबाया और इसके विधानसभा में खिलाफ दबाया? नहीं, ये बिल्कुल संभव नहीं है, और इसमें कुछ तो गलत है, कुछ तो गलत के आसार नजर आ रहे हैं।